अभी 10 मुहर्रमुल हराम का दिन आएगा, कब्रों पे मेला शुरू हो जाएगा। ऐसा लगेगा कब्रिस्तान के अंदर कोई मेला लगा हुआ है, छोटे बड़े सारे के सारे कब्रिस्तान में कोई कसी फोड़ा लेके, कोई तगारी लेके, कोई तसला लेके जाएगा। ओए लोगों, उस दिन फूलों कोई तो दूर की बात है, मट्टी भी नायाब हो जाती है। ये कैसी हमदर्दी है, ये कैसा प्यार है, हर कोई जेब काटने पे लगा हुआ है। मेरे अजीजों, मट्टी का तसला भी सैकड़ों रुपए के अंदर देते हैं कि इन्हें मरना याद कोई नहीं। मेरे अजीजों, जब फूलों की माला, फूलों की चादर, अगरबत्तियों का गुच्छा जला के चल के जाते हैं और बच्चा कसी रख कर इत्मीनान के साथ पानी का डब्बा छिड़क के जाता है, मरने वाला पुकार के अम्मी कहती है, अब्बू कहते हैं, हमने तेरे साथ कब बेवफाई की थी जो आज तो हमारे साथ बेवफाई करके चला गया। बेटा कहता